एक जंगल में एक नन्हा सा तोता रहता था। एक दिन उसे जामुन खाते समय एक छोटा सा बीज मिला। तोते ने प्यार से उस बीज को जमीन में बो दिया। रोज वो पानी देता और गाना गाता। कुछ दिनों में एक छोटा सा पौधा उग आया। समय के साथ पौधा बड़ा होता गया और एक घना जामुन का पेड़ बन गया। पेड़ पर मीठे फल लगे। तोते ने अपने सभी दोस्तों को बुलाया। सबने मिलकर जामुन खाए और खुशी मनाई। मेहनत और दोस्ती से छोटी चीज भी बड़ी बन। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें।